गाइज ये टूटी फूटी कार मैंने अभी खरीदी है क्योंकि हमारे शहर में एक बहुत बड़ी कबाड़ी की दुकान है और उसने मुझे ये कार 100 रुपए में दे दी। वैसे दिखने में तो ये कार काफी बेकार लग रही है, लेकिन मेरा एक दोस्त मैकेनिक है और मुझे पता है कि वो इसे एक सुपर कार बना देगा। तो चलो फटाफट से उसकी दुकान पर चलते हैं। अरे गुल्लू भाई देखो, मेरे पास एक नई कार आई है। अरे भाई लेकिन ये कार तो बहुत ही पुरानी लग रही है, इसको तो पूरा रिपेयर करना पड़ेगा। अरे गुल्लू भाई कुछ भी करो यार, लेकिन इसे एक सुपर कार बना दो। चलो मैं देखता हूँ मैं इस कार को कैसा बना सकता हूँ, और इस कार को लेने के लिए तुम कल आना। The next morning. गाइज आज हमारी कार रेडी हो चुकी होगी, तो चलो मैकेनिक के पास जाके देखते हैं। ओ भाई गाइज आप लोग देखो यार, हमारी कार तो बनकर रेडी हो चुकी है। अरे गुल्लू भाई कितने पैसे हो गए कार के? अरे भाई इस कार के भी क्या पैसे लेने, बस सभी लोग लाइक और सब्सक्राइब कर दें, इससे बढ़िया